हम पे भारी एक बज़्मधारी थोड़ा बहुत और ठहर जाओ, शोर भी सुनाई देगा और नाम भी। तो क्या लगता था नहीं लौटेंगे? गलत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे। बोलने के लिए आवाज चाहिए, ये ससुरा आवाज कहाँ से लेके आएगा? ये तो बेचारा गूंगा है। ये फिर आ गया। बाप है हम लोग तेरे, समझा? तेरे को पावर बताता है मेरा। बाप को मत बोल।